Good morning, friends. Once again, we are Gidas for today's lecture, of production technology. And the topic of today's lecture is locating principles and types of locators. So, in last three lecture of series of production technology, we start our new chapter, which is the jigs and fixtures. And the last lecture, we are discussing the 3GEM, 2GEM, 1 locating principle, right? So, for jigs and fixtures, basically the function of the jigs is to locate the tools and to guide the tools, right? And the applications of fixture is to hold the workpiece very effectively. So, it cannot create any kind of disturbance during disturbance in the sense of the during the operations. Your workpiece is must be stable in the fixed situations. So we start a detailed discussions of the types of the locating systems and locating system. So the locators are the part of the jigs and fixtures. So basically they are the part of the jigs and fixtures that ensure that the workpiece is located in the proper locations or the proper positions. What the applications of locators? So basically locators hai na jo wo hame ensure kar rahe hain कि आपका जो पार्ट है ना वो एग्जैक्ट लोकेशन के ऊपर लोकेट हुआ है, राइट? सो लोकेटर्स आर डिजाइन और लोकेटर्स डिजाइन विच इज डिपेंडिंग ऑन द शेप्स एंड द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द वर्क, राइट? सो उसकी जो डिजाइन है ना वो बेसिकली वो वर्क पीस के शेप के ऊपर काफी कुछ डिपेंड्स करती है. नाउ देर आर द चॉइस ऑफ लोकेशंस. There are the three stage in the machinings of the cylindrical workpiece, right? So based on that design or kind of the shape of your product, we are designing some kind of the locators. So basically the locators are designed for a very general sense. Object shape is rectangular, if your object shape is some kind of the square, some kind of the cylindrical, some kind of the oval shapes. So based on your basic shape and size of your object, we are designing or we are using the locators. So locations, that is the locators, are usually made separate from the jigs and fixtures. It is not the part of that system. They are separately. They are not a combined unit of the jig and fixture. Are you understanding what I am trying to say? The locator is a separate element from the jig and fixtures and consists of the units made from a tough or a case hardened steel, accurately ground to the size and precisely positions in the jigs or fixture body where it is required. So based on the shape of the locators, we are classified as a flat, cylindrical, conical and V. So ab aapne ये डिसाइड कर लिया कि बेस्ड ऑन योर ऑब्जेक्ट और योर जॉब साइज वी आर डिजाइनिंग सम काइंड ऑफ द लोकेटर्स, राइट? अब लोकेटर्स का बेसिक प्रिंसिपल क्या था, एप्लीकेशंस क्या थी? तो कि जो लोकेटर है ना वो आपको एक तरीके से एंश्योरिटी देंगे कि आपका जो पीसेज है ना वो एग्जैक्ट प्रॉपर पोजिशन के ऊपर ग्राउंड हुआ है. पर वो ग्राउंड करने के लिए चाहिए क्या हमें? तो वो ग्राउंड करने के लिए हमें कुछ तरीके की पिन चाहिए, राइट? अब मैं आपको बेसिक एक चीज़ बताऊँ
ये जो लोकेटर्स है ना वो क्या चीज़ है. सपोज आपके पास एक रेक्टेंग आपके पास कोई रेक्टेंगुलर प्लेट है जिसका थिकनेस वो 10 mm है, राइट. वो 10 mm थिकनेस वाली प्लेट के ऊपर आपको डिफरेंट साइज के ड्रिल होल करने हैं, राइट. वो होल करने के लिए आप क्या करेंगे, तो एक लोकेटर्स उसके ऊपर रख देंगे. सो अब ये लोकेटर क्या करेगा, तो लोकेटर का बेसिक क्या हो जाएगा, तो वो टूल को एक तरीके से वो गाइड कर देगा कि आपको एग्जैक्ट ये पोजीशन के ऊपर यहाँ पे होल करना है, राइट. सो वो टूल को इजी हो जाएगा जहाँ पे लोकेटर है वहाँ पे टच करके वहाँ पे ड्रिलिंग स्टार्ट करना है. सो दिस इज द बेसिक अबाउट द लोकेटर्स. अब वो लोकेटर्स लगाने के लिए क्या चाहिए, तो लोकेटर्स लगाने के लिए हमें कुछ तरीके की पिंस चाहिए. सो हम वो लोकेटर्स को अपने वर्कपीस के साथ अपने टूल के साथ हम लोग लॉक कर पाए. सो बेसिकली जो पिन्स रहती है ना वो एडजस्टेबल पिन होती है, राइट. और हम लोग उसको एडजस्ट कर सकते हैं, कहीं पे भी शिफ्ट करना है, कोई भी साइज़ में शिफ्ट करना है, तो उस तरीके से हम लोग पूरा एक उसको एडजस्ट करके हम अपने वर्कपीस और को लोकेटर्स के साथ फिक्स कर सकते हैं. सो नाउ वी मूव फॉरवर्ड्स टू द टाइप्स ऑफ द लोकेटर्स. सो इन टाइप्स ऑफ लोकेटर्स आई हैव अ वेरी बेसिक साइज ऑफ बेसिक टाइप्स ऑफ लोकेटर विच इज़ द शॉर्ट सिलेंड्रिकल पोस्ट लोकेटर. इस शॉर्ट सिलेंड्रिकल पोस्ट लोकेटर्स लोकेट द वर्कपीस फ्रॉम सिलेंड्रिकल बोर फीचर्स, राइट. आप फिगर में देख रहे हो शॉर्ट सिलेंड्रिकल लोकेटर्स विच विथ ए क्वालिफाइड बेस. आप देखिए एक बेस है नीचे, प्रोवाइड ए फाइव ऑफ द सिक्स लोकेटर्स ऑफ 3-gem 2-gem 1 प्रिंसिपल लोकेटिंग सिस्टम विथ क्लैंपिंग फोर्स. This locator is constrained all the 6 degrees of freedom, expecting that the rotations about its axis, own axis, for which a second locator is must be used for complete locations. एक आपको lead दिख रही है, एक आपको rasis दिख रही है, और locators for the post नीचे की side पे आपको एक locators दिख रहा है, वो locate कर रहा है ताकि वो लोकेटर्स के ऊपर आपका जो वो है ना वर्कपीस वो इजीली वो वहाँ पे फिक्स हो जा रहा है. लोकेटर इज मस्ट बी एक्यूरेटली पोजिशन रिलेटिव टू द बेस एंड कैप्ट इज शॉर्ट पॉसिबल टू प्रिवेंट द बाइंडिंग ड्यूरिंग द लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ द वर्कपीस. मैं आपको ईजी लैंग्वेज में देता हूँ. नीचे का आप देखिए लोकेटर्स एक दिख रहा है आपको, लोकेटर्स के ऊपर आपका वो पूरा वर्कपीस है, वो एग्जैक्टली वो लोकेटर्स जो पैड है ना रेसिस, वो रेसिस के दोनों साइड के बीच में आपका वर्कपीस है, वो इजीली फिक्स हो जाएगा. अब आपका यहाँ से क्या बेनिफिट क्या होगा, तो लोकेटर्स की वजह से वो ऐसे मूव नहीं कर पाएगा, उसका जो सारी जो डिग्री ऑफ फ्रीडम्स था ना वो मूव होने के चांसेस थे ना वो फिक्स हो जाएंगे. तो एक तरीके से वहाँ पे भी हमें हेल्प मिल सकती है. सो दिस इज द बेसिक सिलेंड्रिकल पोस्ट लोकेटर जो फिक्स है उसके ऊपर आपका ऑब्जेक्ट फिक्स हो जाएगा और हमें पता हो जाएगा कि अब हमें पता है कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो एक प्रॉपर पोजिशन के ऊपर फिक्स हो चुका है. नाउ वी आर डिस्कसिंग द सेकेंड विच इज द फिक्स्ड कॉनिकल पोस्ट एंड पोर्ट लोकेटर्स. सो कॉनिकल पोस्ट एंड पोर्ट लोकेटर्स आर यूज टू लोकेट द वर्क पीस फ्रॉम होल और शाफ्ट, जहाँ पे हमें होल करना है यहाँ पे शाफ्ट फिक्स करनी है. व्हेन यूज्ड इन दिस वे दे आर सिमिलर टू द सिलेंड्रिकल पोस्ट लोकेटर. जो एप्लीकेशंस दोनों का एप्लीकेशन पर्पस देखें ना, तो एप्लीकेशन पर्पस मोर ऑर लेस सेम है. सो इन फिगर यू कैन सी दैट द काइंड ऑफ द फिक्स्ड कॉनिकल. सो The use of the conical locator where the axis of the cylindrical workpiece features are to be located when the diameter of the cylindrical feature is not accurate,
राइट। अब वहाँ पे क्या था कि उसका डायमीटर फिक्स था। अब ये कॉनिकल में एक चीज़ बेनिफिशियल ये हो जाएगी कि ड्यू टू द कॉनिकल शेप्स, अब आपका जो ऑब्जेक्ट है जिसका कोई डायमीटर्स है ना, वो स्टेबल डायमीटर नहीं है, राइट, यूनिक यूनिफॉर्म डायमीटर्स नहीं है, राइट। डायमीटर पूरे ऑब्जेक्ट के साथ वेरी कर रहा है, जैसे एक डंबल जैसा शेप हो गया आपका, तो उस कंडीशंस के ऊपर वो प्रॉपरली होल्ड नहीं कर पाएगा, वो प्रॉपरली उस पोजीशंस में फिक्स नहीं हो जाता। तो वो कॉनिकल शेप है वो क्या करेगा, तो कि आप कोई भी चीज़ में देखो कि आप कॉनिकल, एक आपका हॉल है तो हॉल में आप कोई भी कॉनिकल पार्ट इंसर्ट कर दोगे तो वो वहाँ तक जा सकता है जहाँ तक वो हॉल के डायमीटर के साथ मैच हो पाएगा, उसके आगे वो अंदर इंसर्ट नहीं हो पाएगा। तो इसी तरीके से एक वो लॉकिंग पोजीशंस में आएगा। सो दिस कॉनिकल लोकेटर्स आर वर्किंग लाइक दैट, राइट। सो नेक्स्ट लोकेटर विच इज़ दी एडजस्टेबल कॉनिकल लोकेटर्स। सो इन एडजस्टेबल कॉनिकल लोकेटर्स, एक चीज़ मैं आपको सिंपल तरीके से वो बता सकता हूँ कि अब जो प्रीवियस वाला जो था ना, वो प्रीवियस वाले से यहाँ डिफरेंस क्या क्रिएट हो रहा है। तो प्रीवियस वाले जो लोकेटर्स था, यहाँ पे एक स्क्रू टाइप का अरेंजमेंट दिया है। सो वो एडजस्टेबल कॉनिकल लोकेटर्स है ना, वो एडजस्ट हो पाएगा। देखो आप देखो, एक वर्कपीस दिया है जिसका शेप मोर और लेस डंबल्स जैसा ही है। सो उसको हम, उसका हाइट है ना वो फिक्स्ड है, जो लोकेटिंग पैड का हाइट है वो फिक्स है। अब आपका एडजस्टेबल लोकेटर्स के हिसाब से क्या हो सकता है कि आप अपना लोकेटर्स को अप एंड डाउन कर सकते हो वर्कपीस को बीच में फिक्स करके, यानी जो डायमीटर है ना, सपोज़ यही चीज़ का आप देखो आगे वाला जो अभी जो पोर्शन डॉटेड लाइन के साथ दिखा है, वो पोर्शन का डायमीटर ज़्यादा है। आप थोड़ा आगे जाओगे राइट साइड की ओर, तो जहाँ पे वर्कपीस का जो एरो दिया है ना, वहाँ पे डायमीटर काफ़ी कम है। अगर वो डायमीटर को हमें फिक्स करना है तो फिर क्या हो जाएगा, तो फिर हमें वर्कपीस को लेफ्ट हैंड साइड मूव करके वो एडजस्टेबल लोकेटर्स को हम लोग नीचे ला सकते हैं और फिक्स कर सकते हैं। सो द एडजस्टेबल लोकेटर इज वर्किंग लाइक दैट, राइट। नाउ ऊपर आपको एक वी लोकेटर्स दिया गया है। सपोज योर जॉब इज योर जॉब शेप इज सम काइंड ऑफ द सिलेंड्रिकल, तो वो एक वी शेप के अंदर क्या हो जाएगा कि वो फिक्स वी ब्लॉक के अंदर आपका जो जॉब है वहाँ पे फिक्स हो जाएगा, वो उसके आगे नहीं जा सकता, तो वो वहाँ पे एक्चुअली वो लोकेट हो चुका है। सो द फिक्स वी लोकेटर्स आर वर्किंग लाइक दैट। अब नीचे वाले आप फिगर में देखिएगा तो वो वहाँ पे एक स्लाइडिंग वी लोकेटर है। तो स्लाइडिंग वी लोकेटर कैसे काम कर रहा है, तो स्लाइडिंग वी लोकेटर जैसे वो एडजस्टेबल काम कर रहा था ना, वैसे ही एडजस्टेबल के हिसाब से ही काम कर रहा है। वो यहाँ पे अरेंजमेंट कैसा है, दो जो जैसा अरेंजमेंट है, दो जो अपने हिसाब से थोड़ा मूव करेंगे, थोड़ा डिस्टेंस क्रिएट करेंगे, फिर आपका वर्क पीस फिक्स हो जाएगा। फिर आप जैसे ही जो को टाइट कर लोगे तो आपका जो सिलेंड्रिकल जॉब था वो उसके अंदर फिक्स हो सकता है, राइट। यानी जो जैसे हम लोग वो वाइस को कैसे फिक्स कर सकते हैं, ये जैसे ही वाइस को हम लोग फिक्स कर लें, ऐसे ही एक अरेंजमेंट है जिसको स्लाइडिंग वी लोकेटर्स के नाम से पहचाना जाता है। अब लास्ट वाला जो लोकेटर्स है वो मिसलेशियस लोकेटर्स है, जो काफ़ी कम तरीके से एक जैसे हम लोग बोल सकते हैं ना, जो जैसे स्पेशल पर्पज़ मशीन्स होते हैं ना, वो ये स्पेशल काइंड्स ऑफ लोकेटर्स हैं। सो ये स्पेशल एप्लीकेशंस के लिए ही डिज़ाइन किए जाते हैं। इट इज़ एडवाइजेबल्स टू मेक द फेसिंग, सपोज आपको फेसिंग करना है फ्रॉम द हार्डनेस स्टील प्लेट द इंसर्ट सो दैट इट विल बी वियर रेजिस्टेंस। जो कोई ऐसा एप्लीकेशंस आपको करना है उस कंडीशंस के अंदर हम ये टाइप के लोकेटर्स को यूज़ कर सकते हैं। और एक हो जाता है जो मैं आपको वर्बली ऐसे ही बता देता हूँ, एक लोकेटर्स हो जाता है बूश टाइप का लोकेटर्स। सो वो बूश टाइप का लोकेटर्स है, वो भी काफ़ी एप्लीकेशंस वाइज काफ़ी वाइडली एप्लीकेबल्स है। सो वो बूश टाइप के लोकेशंस के अंदर क्या होता है, एक जैसे ही वो सिलेंड्रिकल जॉब है आपका, एक शाफ्ट है, स्पिंडल्स हैं, ड्यू टू द बुशेज आर मेड फ्रॉम द स्टील और हार्डनेस स्टील एंड विच इज़ वेरी फिनिश्ड।
a small and medium bush are pressed, right? वो प्रेश हो जाएंगे. So दोनों जो ड्रिल है, जो दोनों दो बुश लोकेटर्स है, वो एक ऊपर है एक नीचे है. सो दोनों वो एक प्रेस करेंगे, वो दोनों बुश के बीच में एक हमारा जो वर्कपीस है जो उसका बेसिक जो शेप्स है वो सिलेंड्रिकल है, तो वो बुश के अंदर वो फिक्स्ड हो जाएगा. सो वो वहाँ पे एग्जैक्टली लोकेट हो जाएगा. उसके बाद हम कोई भी ऑपरेशंस कर सकते हैं. सो बेसिकली इन आवर टुडेज लेक्चर, what is the major discussion? The major discussion is about the locators. So locators का basic objective क्या था, applications क्या था, वो हमें एक तरीके से ensurety दे सकते हैं कि हमारा जो हमने जो अपना workplace locate किया है ना, वो proper position के ऊपर locate, वहाँ पर रखोगे ना, वहाँ पर एकदम fix कर दिया और fix हो गया, then हम लोग वो एंश्योर हो जाएंगे ये एकदम परफेक्ट तरीके से लोकेट हुआ है. अब उसके बाद हम कोई भी ऑपरेशंस कर सकते हैं. सो ये लेक्चर के लिए इतना ही था अबाउट द लोकेटर्स. हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, जैसे इस लेक्चर के हमने अंदर लोकेटिंग टाइप्स ऑफ लोकेटर्स डिस्कस किए, नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर ये चैप्टर का एक लास्ट पोर्शन बचे जा, वो होगा क्लैंपिंग डिवाइस, राइट. जैसे हमने लोकेटर्स डिस्कस किए, जिग्स फिक्स्चर के अंदर जिग क्या है, फिक्स्चर क्या है, थ्री जेम टू जेम वन प्रिंसिपल हमने डिस्कस किया, आज हमने लोकेटर्स डिस्कस किए. अब नेक्स्ट सीरीज ऑफ लेक्चर्स के अंदर हम लोग क्लैंपिंग डिवाइसेस हम लोग डिस्कस करेंगे, हाउ टू क्लैंप दी आवर वर्क पीस राइट ऑन दी बेस. सो इन नेक्स्ट लेक्चर वी आर डिस्कसिंग टाइप्स ऑफ दी क्लैंपिंग डिवाइस. सो if you have any kind of the queries and any kind of the doubt, you can ask me your queries in the comment sections. I will definitely give you answers as early as possible. Thank you so much for watching this video. Thank you.